कैमरा सामने रैपिड आ रहा है आपका गोल्फ कोर्स। ओके 3 टाइम बोले गंगा मैया की। चलो फॉरवर्ड गाइस एक साथ, ऑल फॉरवर्ड। भाई थोड़ा तेज बोलना डाउन। चलो फॉरवर्ड फास्ट। ओके गेट डाउन। Stop, don't panic, relax. Get down. Get back. Okay, please hold the rope. Hold the rope. Okay, chalo forward guys, forward. All forward please. भाई आप लोग पैडल दो। Relax, don't panic. पैडल दो भाई, पैडल दो। पैडल पास रहो। जल्दी पैडल पकड़ लो। Stop, relax. भाई खींचो जल्दी उन्हें। आ जाओ, मैं मिस कर दूँ। Relax, सामने हॉर्स। भैया मरवा दिया। कोई नहीं, आप डैरी नहीं सकते। हमने और ज़्यादा एंजॉय कर लिया। इधर आओ। चलो दोनों हैंड से रस्सी को पुश करो। ये भी पलट थी, ऊपर से गया जाना। चलो गाइस, ऑल फॉरवर्ड गाइस, प्लीज ऑल फॉरवर्ड। सामने रैपिड आ रहा, क्लब हाउस, टेक योर पोजीशन। अब पीछे बैठो, ओके स्टॉप, डोंट पैनिक, रिलैक्स। मैं आपको पकड़ने आ गया था पर आप तब तक वहाँ। बट बहुत अच्छा किया। चलो गाइस, फॉरवर्ड। सामने रैपिड आ रहा है आपका क्लब हाउस। चलो फॉरवर्ड एक साथ। Forward, relax, don't panic. Okay, get back, ma'am, get back. Get back. Okay, stop. पहले आप स्टॉप। पहले आप डोंट पैनिक, रिलैक्स हो जाओ, अपनी सीट में बैठ जाओ ढंग से। आप कुछ नहीं होगा आपको, ठीक है? रिलैक्स। वो थोड़ा सा था थोड़ा सा एडवेंचर, दोनों आप फॉल आउट है। ओके, कैसा लगा आपको गोल्फ कोर्स? एक बार फिर से दोबारा बोलो, कैसा लगा आपको गोल्फ कोर्स? अरे गजब, मजा आ गया। थैंक यू।